नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से वीकेपी ब्लॉग्स में आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे। देखिए, काफ़ी दिन से आप लोगों को मैं बोल रहा था कि एग्ज़ाम होते हैं, डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होते हैं, क्या होते हैं, कैसे होते हैं। तो एज आ एमटीएस मैंने ज्वाइन किया था और इस समय मैं एसएससी एमटीएस 2019 से सिलेक्ट हुआ था। ज्वाइनिंग के एक महीने बाद मुझे टाइपिंग टेस्ट देने का मौका मिला, जो कि मेरे लिए एक सुनहरा मौका था। ऊपर वाले की रहमत थी कि मुझे मौका मिल गया ऑन ज्वाइन करने के तुरंत बाद, और मैंने टाइपिंग निकाल ली। उसके बाद जब आप टीए के लिए एलिजिबल हो गए, टैक्स असिस्टेंट के लिए एक अहार्ता होती है एमटीएस को या यूडीसी एलडीसी कोई भी हो, अगर आपको टीए बनना है तो उसके लिए आपको टाइपिंग टेस्ट निकालना होगा। वो मैंने निकाल लिया था। टाइपिंग टेस्ट के बाद होता है डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम, जिसको मिनिस्ट्रियल स्टाफ बोलते हैं। टाइपिंग टेस्ट अगर आप निकाल लेते हैं तभी आप इसके लिए एलिजिबल होते हैं। ये 2400 ग्रेड पे की टैक्स असिस्टेंट की जॉब होती है, उसके बाद दिया जाता है। टैक्स असिस्टेंट से सीनियर टैक्स असिस्टेंट बनने के लिए, जिसको टैक्स असिस्टेंट यानी टीए से सीनियर टीए बनने के लिए बोला जाता है। सीनियर टीए बनने के लिए सबसे पहले ही आपको अहार्ता होनी चाहिए कि आपके पास एलिजिबिलिटी, अहार्ता मतलब एलिजिबिलिटी, आपको मिनिस्ट्रियल स्टाफ एग्ज़ाम निकालना पड़ेगा। मिनिस्ट्रियल स्टाफ एग्ज़ाम क्या होता है आज मैं उसके बारे में डिटेल्स में बताऊंगा, क्योंकि मैंने मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम दे दिया है। चारों पेपर अटैम्प्ट किए हैं और आई होप मेरा इस बार जो भी हो, 2 से 3 में भी 4-3 जो भी हो, जितने भी निकलें, अपना बेस्ट दिया है। रिजल्ट आ जाएगा नवंबर दिसंबर में, दिसंबर तक रिजल्ट आ जाएगा। मैं आप लोगों को बता दूंगा यूट्यूब के माध्यम से। अब आप सोच रहे होंगे सर ये मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम क्या चीज़ है, क्या होता है ये? तो मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम जो होते हैं वो 4 प्रकार के होते हैं। इसमें 4 चीज़ें आती हैं, 4 क्वेश्चन पेपर होते हैं। क्वेश्चन पेपर 1 जो होता है, अच्छा इनकी तैयारी कैसे करें इसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूँ। पेपर मेरे पास ऑलरेडी 4 है, देखिए 4 पेपर हैं। अभी बता देता हूँ आपको धीरे धीरे किस तरीके से पेपर आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पेपर का जैसे मैं पहला पेपर बताता हूँ। जो पहला पेपर होता है वो प्रेसिएंट ड्राफ्टिंग का होता है। प्रेसिएंट ड्राफ्टिंग का जो पेपर होता है वो 2 घंटे का पेपर होता है, 100 नंबर का होता है। ओबीसी को और जो अदर कैटेगरी हैं उनको 40% और यूआर को उससे ऐसे ही आसपास 40% मार्क्स चाहिए होते हैं। यानी 100 में 40 नंबर हैं आपके तो आप पेपर 1 निकाल लेंगे। सेम पेपर 2 होता है, सेम पेपर 3 होता है, बस टाइमिंग का अंतर होता है। पेपर 3 में जो मार्क्स होते हैं वो 150 नंबर के होते हैं और 2.5 घंटे का पेपर होता है। और पेपर 4 3 घंटे का होता है, जो कि 150 मार्क्स का होता है। अब बात करेंगे पेपर 1। पेपर 1 में प्रेसिएंट ड्राफ्टिंग आती है। क्या होती है प्रेसिएंट ड्राफ्टिंग, आपको इतना बता दें। प्रेसिएंट ड्राफ्टिंग एक प्रकार से जो आप लोग सीजीएल एग्ज़ाम देते हैं प्रेसी दे लिखते हैं, वही सेम प्रेसी आती है। उसी टाइप से एक सुटेबल आपको लिखना पड़ता है, टाइटल उस चीज़ का जो भी चीज़ दी हो, और उसके बाद सेम ऐसे ही सब कुछ रहता है। आप उसके रेफरेंस में 1/3 लिख देते हैं। उसके बाद आती है ड्राफ्टिंग। ड्राफ्टिंग का इनकम टैक्स में जब डिपार्टमेंट में आप जाएंगे, ड्राफ्टिंग एक अलग ही स्किल है। उसको करने के लिए ना आपको नॉर्मल अपन लोग लेटर वगैरह लिखते हैं, उसका एक अलग ही फॉर्मेट होता है, एक अलग एफएन नंबर वगैरह लिखने पड़ते हैं, सब कुछ लिखना पड़ता है, डिपार्टमेंट वगैरह लिखना बहुत अच्छी तरीका होता है। आप अगर तैयारी करेंगे तो 1 महीने में आपको नॉर्मल ड्राफ्टिंग करना आ जाएगा। लेकिन अगर ड्राफ्टिंग में महारत हासिल करनी है तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। ड्राफ्टिंग एक अलग ही दुनिया है, उसको सीखने के लिए बहुत ही टैलेंट होना बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छे से सीखने के लिए। तो पेपर किस तरीके के आते हैं अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ पूरे पेपर। दूसरा जो पेपर होता है उसको बोलते हैं हम लोग विथ बुक्स होता है, एफआर एसआर जीएफआर इस तरीके से होता है। इसमें क्या होता है कि कुछ 5-6 बुक्स दी जाएंगी, उस बुक्स में आपके क्वेश्चंस लिखे होंगे। मतलब आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, आपको ढूंढना होगा उन किताबों में कि उसको उससे रिलेटेड वो चीज़ कहाँ लिखी, उसको फिर लिखना होता है।
पेपर 2 में अगर मैं गारंटी ले रहा हूँ, पेपर 2 अगर मैं 10 मिनट आपको समझा दूं तो पेपर 2 के लिए आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं पढ़ना है, आप तुरंत निकाल लेंगे। पेपर 3 बोलते हैं ऑफिस प्रोसीजर, जो कि विदाउट बुक्स होता है। मुझे चारों पेपर में वन ऑफ द टफेस्ट पेपर लगा ये पेपर 3, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें डिटेल्स में लिखनी पड़ती हैं, जैसे बोर्ड एग्जाम में लिखना होता है। इस तरीके का पेपर 3 है, मेरे हाथ में है। पेपर 4 प्रैक्टिकल टेस्ट होता है, जो कि वन ऑफ द टफेस्ट एग्ज़ाम है मिनिस्ट्रियल में, सबसे ज़्यादा टफ होता है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें जो भी आप गणना की जाती है, पेमेंट की कैलकुलेशन की जाती है, हाउस प्रॉपर्टी वगैरह, पीजीपीपी सम वगैरह निकालना पड़ता है, टोटल इनकम निकालना पड़ता है, टोटल एक्सपेंडिचर इन डिडक्शन वगैरह, बहुत सारी चीज़ें निकालनी पड़ती हैं। उसका एक अलग ही चीज़ है। तो मेरा आज 3 दिन की परीक्षाएं थी, 3 दिन में मेरा मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम अब निपट गया है। अब रही बात इसके रिजल्ट की, रिजल्ट आएगा तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम में मेरा हुआ है कि नहीं हुआ है। अब मैं सोच लिया हूँ कि मैं कोई भी एमटीएस लेवल की जॉब नहीं, मतलब एमटीएस का एग्ज़ाम तो देना ही नहीं है मुझे। अब सीएचएसएल का भी मैं देना बंद कर दूंगा, क्योंकि 2019 में ही देने के लिए भी अभी सोच नहीं रहा हूँ। सीजीएल का एग्ज़ाम देंगे अगर 19 वाले के बाद, नहीं तो मैं अपना इसी डिपार्टमेंट में अपना जितना बेस्ट हो सकता है उतना बेस्ट करूँगा और दूसरी तैयारी करूँगा। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको अच्छी मिनिस्ट्री, अच्छी डिपार्टमेंट मिल जाता है तो आप अगर काम करना शुरू कर देते हैं तो आप उस काम में इतना बेस्ट दीजिए कि आपको आगे बढ़ने के लिए वहीं से आप आगे बढ़ जाइए ना। 3 साल में वैसे ही रिजल्ट आते, क्लियर होते, ज्वाइनिंग होती, सब होता है। इतने में तो आप डिपार्टमेंट में अगर ज्वाइन किए, एक टीए जो होता है बहुत जल्दी आईटीआई बन जाता है, अगर आप उसमें टैलेंट है, अगर वो डिपार्टमेंटल एग्जाम निकाल लेता है तो ज़रूरी नहीं है। क्या अंतर आएगा भाई, 10-15 हज़ार सैलरी का ही तो अंतर आएगा, लेकिन मेहनत, कंपटीशन, दिमाग, टेंशन में फलाना, उन सब चीज़ों से तो अलग हो जाओगे। उसके बाद फिर चीज़ें बढ़ती जाएंगी, आप उसमें काम करते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, इंक्रीमेंट होते हैं, सब चीज़ें होती हैं। अगर जो लोग मिनिस्ट्रियल एग्ज़ाम निकाल लेते हैं, अगर वो टीए हैं या जो भी हैं, तो उनके तुरंत 2 इंक्रीमेंट हो जाते हैं रिजल्ट आने पर। और उनका जब डिपार्टमेंट उसके बाद जब ऑर्डर आता है तो फिर उनको टीए से या फिर सीनियर टीए बना दिया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में सिलेक्टेड हैं, इस चैनल से जुड़ जाइए, आपको बहुत सारी जानकारी दूंगा। आपको आगे के एग्ज़ाम आईटीआई के होने वाले हैं, आईटीआई आईटीओ के हो चुके हैं, नेक्स्ट ईयर जब होंगे एग्ज़ाम, टाइपिंग टेस्ट जब होगा, इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। आज के लिए सब बनता है, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।